Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। ईरान सऊदी कशीदगी का हल, इस्लामाबाद मुजाकरात की मेजबानी को तैयार है वजीर आजम इमरान खान। फनकार की जानिब से बरतानवी शाही जोड़े के लिए तोहफा। पाकिस्तान बचाना है तो हमें श्रीनगर में जंग लड़नी है, सिराजुल हक। वफाकी दारुल हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जलजले के झटके। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। वोट फॉर पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा, ब्रिंग प्रॉस्पेरिटी एंड फ्रीडम। वी बिलीव इन यूनिटी इन डाइवर्सिटी। टेक ऑनरशिप ऑफ कैनेडा फॉर शेयर्ड वैल्यूज एंड ड्रीम्स। We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada. I am Tahir Gora, honored to represent Mississauga Malton riding for October 21st federal elections. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On election day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca. Swami Kashi Guruji ka kehna hai ki wo aapki tamam samasyaon ka hal jante hain. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Aapke depression, family, court problems aur beshumar masail ke hal ka dawa karte hain. स्वामी काशी गुरुजी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि ईरान हमारा पड़ोसी मुल्क है, जबकि सऊदी अरब ने हर जरूरत पर हमारी मदद की है। मेरे दौरे का अहम मकसद है कि हम खत्ते में एक और तनाजा नहीं चाहते। मजीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि हम ईरान और सऊदी अरब में जंग नहीं चाहते, जंग की सूरत में खित्ते में गुर्बत फैलेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ईरानी सदर हसन रूहानी के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मेरी सदर हसन रूहानी से तीसरी मुलाकात है। वज़ीर-ए-आज़म का इस मौके पर कहना था कि पाकिस्तान ईरान के साथ दो तरफा ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है, पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम को मजबूत करना चाहता है। उन्होंने कहा कि सदर हसन रूहानी से मुलाकात के दौरान बाहमी ताल्लुकात, तिजारत और एक दूसरे से तआवुन के तरीक़ेकार पर बात हुई। This is my third meeting
with you, Mr. President. First was one in April. Then I met you in New York, for a brief while in Bishkek, and now this meeting. We discussed bilateral relationship, trade, how we can help each other. We have very strong old ties between Iran and Pakistan. Pakistan still remembers how Iran stood with us in 1965 when Pakistan was facing hostilities. इमरान खान ने कहा कि ईरान हमारा पड़ोसी मुल्क है जबकि सऊदी अरब ने हर जरूरत पर हमारी मदद की है। मेरे दौरे का अहम मकसद है कि हम खित्ते में एक और तनाजा नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि भारत ने 80 लाख कश्मीरियों को कैद कर रखा है। मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए ईरान की हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह भी कहा कि ईरानी सदर हसन रूहानी से मुलाकात में हौसला अफजाई हुई है। बाहमी ताल्लुकात, तिजारत और एक दूसरे से तआवुन के तरीकेकार पर बात हुई है। was that we do not want a conflict in this region. Pakistan suffered 70,000 casualties in the last 15 years in the war on terror. Afghanistan is still suffering, people of Afghanistan, Syria, terrible devastation taking place there. So we do not want another conflict in this part of the world. कुछ बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के मसरूफ सड़क किनारे फुटपाथ पर बैठे हुए 54 साला फनकार मोहम्मद जफर पिछले 35 सालों से पेंसिल खाके ड्राइंग कर रहे हैं और उनकी ख्वाहिश है कि वो शाही जोड़े को अपना खाका पेश करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क के दीगर शहरों की तरह कराची में भी बरतानवी शाही जोड़े के दौरे पाकिस्तान के लिए तैयारियां जारी हैं। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की मसरूफ सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठे हुए 54 साला फनकार मोहम्मद जफर पिछले 35 सालों से पेंसिल से खाके बना रहे हैं। अब वो बरतानिया के शहजादा विलियम और उनकी अहलिया केट के दौरे से कबल उनके लिए खाका बना रहे हैं जो कि 5 रोजा दौरे पर पाकिस्तान आ रहे हैं। मोहम्मद जफर का कहना है कि पाकिस्तानी दुनिया भर में मेहमान नवाजी के लिए जाने जाते हैं। अपना बनाया गया खाका शाही को बतौर तोहफा पेश करना चाहता हूँ। ज़राए ब्लॉग आमा के नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद जफर का कहना था कि पाकिस्तानी अपनी मेहमान नवाजी की वजह से दुनिया भर में मशहूर हैं। जब मेहमान हमें मिलने आते हैं तो हम अपना घर सजाते हैं, हम उनके लिए तहाइफ इकट्ठा करते हैं। इसी तरह एक फनकार अपने काम के जरिए अपना पैगाम पहुँचा रहा है। जिस तरह कोई मेहमान आता है तो अपने घर को सजाते हैं, अपने घर की सफाई करते हैं, इसी तरह उनके लिए हम लोग तोहफे गिफ्ट वगैरह इकट्ठे करते हैं। तो मैं एज ए आर्टिस्ट मुसव्वर जो है वो अपनी तस्वीरों के जरिए अपना पैगाम देता है। उनका कहना था कि एक फनकार की हैसियत से मैंने उनकी तस्वीर को अपने इजहार मोहब्बत के तौर पर बनाया है जिसे मैं शाही जोड़े को पेश करना चाहता हूँ और उन्हें अपने मुल्क में खुशामदीद कहता हूँ। उनसे मोहब्बत के इजहार के तौर पे मैंने उनका एज ए आर्टिस्ट पोर्ट्रेट बनाया है जो मैं उनको पेश करना चाहूँगा किसी भी जरिए से, तो मैं उनको वेलकम करता हूँ। अमीर जमात इस्लामी का जलसे से खिताब करते हुए कहना था कि काबिज भारतीय फोर्सेस ने श्रीनगर को कब्रिस्तान बना दिया, पाकिस्तान की हुकूमत को अक्वामे मुत्तहदा की जानिब नहीं देखना चाहिए। वजीर आजम की तकरीर पर दुनिया ने कोई रद्द अमल नहीं दिया। वजीर आजम कौमी लीडरों से बात करें, मजीद इस रिपोर्ट में। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सेनेटर सिराजुल हक का कहना है कि पाकिस्तान बचाना है तो हमें श्रीनगर में जंग लड़नी है। हमारी ईमानी ताकत बहुत ज्यादा है, तारीख बताती है कि हम ईमान की ताकत से हमेशा जीते हैं। जमात इस्लामी हैदराबाद के तहत आजादी कश्मीर मार्च से खिताब करते हुए सिराजुल हक ने कहा कि पहली बार हैदराबाद में बहनों बेटियों और भाइयों का समंदर देख रहा हूं। आज हैदराबाद ने कश्मीरियों को पैगाम दे दिया है कि वो उनके साथ हैं। उनका कहना था कि शाह बिटाई की धरती ने हमेशा जालिमों के खिलाफ मजलूमों का साथ दिया, यहाँ के लोगों ने मोदी और मोदी के यारों को ललकारा है। मेरे साथ करोड़ों सरबकप मुजाहिदीन है, मेरे साथ करोड़ों पाकिस्तानी है जिन्होंने 1965 में भी हिंदुओं को, इंडिया को, हिंदुस्तान की फौज को, इस कौम ने
سبق سکھایا تھا۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ مقبوضہ وادی میں کشمیری جمعے کی نماز پڑھنے مسجدوں میں نہیں جا سکتے، کشمیری پتھر اٹھا کر بھارتی فوج سے لڑ رہے ہیں، کشمیری صرف کلمے اور پاکستان کے ساتھ الحاق کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی نے مزید کہا کہ قابض بھارتی فوج نے سری نگر کو قبرستان بنا دیا، پاکستان کی حکومت کو اقوام متحدہ کی جانب نہیں دیکھنا چاہیے۔ وزیر اعظم کی تقریر پر دنیا نے کوئی رد عمل نہیں دیا، وزیر اعظم قومی لیڈروں سے بات کریں۔ ماضی میں ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا ہے، لیکن آج آپ دیکھیے کہ ہماری حکومت کو اقوام متحدہ کے بنیادی انسانی حقوق کی کمیٹی میں شکست ہوئی، اور جن کے جہاز پر وزیر اعظم صاحب بیٹھ کر امریکہ گئے تھے انہوں نے بھی ان کو ووٹ نہیں دیا، انہوں نے بھی ہندوستان کو ووٹ دیا۔ یہ تمہاری کیسی سفارتگری ہے، یہ تمہاری کیسی زبان ہے؟ اور واپس آیا کہتا ہے میں نے ورلڈ ٹرپ کاپی کی طرح جیتا ہے اور ایک اور کامیابی حاصل کی ہے، مجھے بتایا جائے۔ کہتے ہیں میں نے بڑی اچھی تقریر کی ہے، تقریر اچھی کی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ دنیا نے اس کا کیا اثر لیا ہے۔ اس کے بعد کرپیو تو ختم نہیں ہوئی، اس کے بعد وہاں کی قیامتیں تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ اسلام آباد، مری اور پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکوں کے باعث لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا، بعض مقامات پر مکانات اور عمارت کو نقصان پہنچنے کی اطلاع ملی ہے، جن سے کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، تاہم کسی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی دارالحکومت پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں شدید زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اسلام آباد، مری، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکوں کے باعث لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا، بعض مقامات پر مکانات اور عمارت کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات ملی ہیں، جن سے کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، تاہم کسی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ زلزلے پیما سینٹر کے مطابق زلزلے کا مرکز سلسلہ کوہ ہندو کش میں افغانستان تھا۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی، جبکہ زلزلے کی گہرائی 157 کلومیٹر زیر زمین تھی۔ واضح رہے کہ گزشتہ آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا کے علاقوں میں شدید زلزلے سے بڑے پیمانے پر انفراسٹرکچر تباہ اور 30 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے، مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی، ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، تنہا قادر، کوکب فاروقی، ارجن ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔